हेलो भाई, नमस्कार, प्रणाम। आज मेरे चैनल में आपका स्वागत है। जैसे कि आप देख सकते हैं, दिल्ली में लिबास फैक्ट्री में जो कि आग लग चुका है। बहुत दूर के जल रहे हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, इसमें लगभग 11:30 बजे आग लगी हुई है, जो कि बहुत खतरनाक तरीक़ा से लगा हुआ है। ऊपर नीचे चारों साइड से पानी दे रहा है, तो फिर भी कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। तो इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करके रखें, ताकि ऐसा आपको वीडियो मिलता रहे। इस चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखें, ताकि इस तरह वीडियो आपको मिलता रहे। जैसे कि आप देख सकते हैं, बहुत ही खतरनाक आग लग चुका है, जो कि देवासूर फैक्ट्री की है। इसमें लगभग 10 से 15 गाड़ी चला चुका है। फिर से 2-3 गाड़ी आ रहे हैं ताकि बुझाने के लिए, लेकिन आग रुकने की नाम नहीं ले रहा है।